सुनो। ओ भाई डोंट ट्राई। ओहो छोटे बाजी देख रहे हैं तो यार यहाँ पे ना बैरिकेडिंग करते हैं। तो आज भाई मैंने ना अपनी बाइक में कुछ ऐसा काम करवाया है जो कि आप सोच नहीं सकते। मतलब थोड़ी गड़बड़ भी करी है मैंने और कुछ बढ़िया चीज़ भी करी है। जो कि पता है क्या सीन है, ये देखो। कुछ दिख रहा है आपको? नहीं ना, कुछ नहीं दिख रहा। क्या दिख रहा है? बस टायर दिख रहा है। बट भाई यहाँ पे अपना एग्जॉस्ट हुआ था, एग्जॉस्ट हुआ करता था, जो मैंने आज ही हटा दिया है। और एग्जॉस्ट हटाने के बाद जो साउंड आ रही है ना भाई, मैं कह रहा हूँ बंदे एग्जॉस्ट लगाते हैं ना, बिना लगाए साउंड इसकी और ज़्यादा ख़तरनाक है। ऊपर से एक होता है ना कि स्प्लेंडर व्लेंडर में एग्जॉस्ट हटा के वो फट फट करके अजीब सी चिल्लाने वाली आवाज़ आती है। चिल्ला ज़रूर रही है बट एक बेसी साउंड हो चुकी है, जो कि बहुत ज़्यादा मज़ा आ रहा है। अभी तो मैं बस बातें समझ जाओ, बातें छोड़ रहा हूँ, तो अभी तो ऐसा कुछ समझ नहीं आ रहा होगा। बट अभी जब मैं चलाऊँगा बंदे पलट पलट के देखेंगे ना, और जो साउंड आ रही है ना, बंदे कहते थे ना कि यार तुम्हारी डीजे की जो है वॉइस नहीं आ रही बाइक की, तो वैसी तो साउंड आ रही है, तुम्हारी वॉइस आ रही है बट बाइक की साउंड नहीं आ रही। अब तुम्हें दिखाता हूँ मैं वो वाली साउंड कैसे नहीं आएगी। देख रहे हो अभी से ही बेसी। बस एक डिसएडवांटेज है, वो मैं आगे जाके बताऊँगा, ठीक है। देख रहे हो पटाखे सुन रहे हो, पॉप्स एंड बैंग्स। परफॉर्मेंस ऐसी बढ़ तो नहीं गई है, वही सेम। अब साउंड की वजह से लगता है कि यार कुछ बढ़िया सा हो गया, बट ऐसा सिर्फ ये है कि साउंड की वजह से ना थोड़ा मज़ा ज़रूर आ जाता है। अब मैं आगे चलता हूँ, ठीक है, तो मैं दिखाता हूँ भाई कि अब अपनी ड्यूक जब निकलेगी ना तो पहले ही पता चल जाएगी ड्यूक जब निकलेगी। ये देखो ये आप कहते हो ना साउंड नहीं आ रही बाइक की, बस ये अभी क्या है, नया नया है तो मैं बार बार ऐसे ऐसे कर रहा हूँ, जबकि करना नहीं चाहिए। नॉर्मल जैसे चलाते हो यार बाइक वैसे ही चलाओ, ठीक है। ज़बरदस्ती पहले दूसरी गियर पे ही अगर करते रहोगे तो मज़ा है, ज़रूर है, बट एक वो रहता है कि ना ख़राब होने का जल्दी चांस होता है कि बहुत लोड पड़ रहा है, इंजन ऑयल कम हो रहा है, ख़त्म हो रहा है, प्रेशर आ रहा है। सो वो चीज़ नहीं करनी। बाकी यार सेफ़ तो क्या यार, डॉक्टर्स भी नहीं बोलते कि अगर कुछ इलाज करवाने जाओ तो वो रिस्क फ्री है, ऐसे तो वो भी नहीं बोलते। तो भाई मॉडिफिकेशन कराओगे, कुछ कुछ चीज़ें तो रिस्क लेनी पड़ेंगी। ये लो,
अरे, पलट पलट के देख रहे हैं लोग। रुक जाइए। देख रहे हो क्या पॉप्स एंड बैंग्स। अब कह दो आवाज नहीं आ रही, कह दो भाई कि सैमसंग के AKG और DJI के इसमें आवाज नहीं आ रही। ऐसा हो ही नहीं सकता, ये आवाज ना आ रही हो। यार मैं पहले यार था स्टॉक बाइक है, इसलिए आपको लग रहा होगा कि बाइक की साउंड नहीं आ रही, तो मतलब इसका मतलब बाइक माइक उतना अच्छा नहीं है, कैमरा उतना अच्छा नहीं है। भाई कैमरा बहुत बेस्ट है। अभी तो रात में बना रहा हूँ, रात में मैं बनाता नहीं, वो तो आज ही शाम को मैंने मॉडिफिकेशन करी है, तो मैंने कहा आज एक वीडियो ज़रूर डाल दिया जाए। छोटे मोटे रिएक्शंस आए हैं, बट रिएक्शंस के लिए ही नहीं भाई, एक सेटिस्फैक्शन, वो जो साउंड आ रही है ना, वो साउंड में है मज़ा। लो भाई निंजा 300। होए होए, गाड़ी के अंदर से भी रिएक्शन। ये देखो आया आवाज, एकदम दिवाली के पटाखों की आवाज आ रही है भाई। चाबी बंद करोगे ना और ऑन करोगे तो एकदम पट करके आवाज आएगी। ओहो हो भाई गलत, मैं तो लीन कर रहा था, तो ऑप्स एंड बैंक्स इतने गलत ही लेवल के आ रहे हैं ना। अबे यार यहाँ ना पुलिस वाले होते हैं, चक्कर ये है साले बैरिकेडिंग करते हैं आगे। अब मैं तुम्हें ना वो डिसएडवांटेज बताता हूँ, क्या डिसएडवांटेज है वो। ये देखो लिखा दिखा रहा है 18 की माइलेज बस। छोटे बाजी देख रहे हैं, तो जो 18 की जो माइलेज आ रही है ना, लो यार यहाँ पे ना बैरिकेडिंग करते हैं, बड़े गियर्स पे चलाते हैं ताकि बिल्कुल साउंड ना आए। पाजी ने कुछ तो किया वहाँ से, बड़े गियर्स पे चलाते हैं ताकि बिल्कुल साउंड ना आए। पाजी ने कुछ तो किया वहाँ से, छोटे पाजी ने। नहीं है बैरिकेड, लो भाई मज़ा ही आ गया। ये सुनो, अब सुनो। ओए होए होए होए, बैंग्स एंड बैंग्स, पट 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 पट। ओए अब सुनो। हो सेक्सी। लंबे गियर पे चलाते हैं भाई, लंबे गियर पे चलाने का मज़ा है ना भाई। छोटे गियर पे तो खचरे भी चलाते हैं। एंड जैसे मैंने बताया, इट्स नॉट योर। ओ भाई बंदे डर रहे हैं।
अब सुनो, ओ भाई भाई मजा ही आ गया। बट ट्राई दिस एट होम, क्योंकि भाई रिस्क है, बट रिस्क है तो इश्क है। ओए होए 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 होए, तुम्हारी बुलेट से भी तेज आवाज, और क्या ही चाहिए भाई। अब इसको हम यहीं पे रखते हैं और मिलते हैं आपसे बहुत जल्द इसी के साथ नेक्स्ट व्लॉग में। सी यू सून, बाय बाय, टाटा, टेक केयर।